सो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं पूरे 30 मिनट का चैलेंज। और ये चैलेंज बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि इस चैलेंज का नाम है नो टॉकिंग चैलेंज। 30 मिनट तक मेरे दोस्तों में कोई कुछ नहीं बोलेगा, केवल इशारों में बात होगी। और मैं इन लोगों को और ज़्यादा भाई टफ़ करने के लिए कुछ टास्क दूंगा, कुछ इनको मतलब बोलूँगा कि ये उसको कंप्लीट करें, और देखता हूँ कर पाते हैं कि नहीं कर पाते। और रूल बिल्कुल सिंपल है कि भाई जो बोलेगा, जो मतलब इस बीच 30 मिनट के बीच जो भी बोल देता है भाई, उसको करने पर उसको मिलेगी पनिशमेंट। और पनिशमेंट ये होगा कि उसको मारने पड़ेंगे 10 पुशअप ऑन कैमरा। गाइस रेडी हो? ठीक है, समझ गया। A few moments later. तो भाई सबसे पहले मैं इनसे पूछ रहा हूँ क्या हाल चाल है, देखता हूँ रिप्लाई कौन दे रहा है। क्या हाल है भाई? कैसे हैं सुभाष भाई? बढ़िया भाई। अब बारी थी हमारे सेकंड प्लान की। और देखो ये सामने खड़े मेरे दोस्त जो चैलेंज लिए हैं, और मैं अभी जा रहा हूँ इन बच्चों की हेल्प लेने जो कि यहाँ भाई खेल रहे थे। और मैं इन बच्चों से बोलूंगा कि तुम लोग उन्हें डिस्टर्ब करो और उनकी मुंह खुलवाओ, और मैं देखता हूँ ये प्लान भाई कितना कामयाब होता है। तो मैं इन बच्चों को प्लान समझा कर रेडी कर देता हूँ, और भाई हम तैयार रहते हैं उनका मुंह खुलवाने के लिए। मैं नेक्स्ट बोलता हूँ कैमरा में हाय बोलो और चलो चलते हैं। मजा आने वाला है। कितना पैसा लगा था आपको? मिलता है सरकार से पैसा? नहीं मिलता है। जाके सरकार के खिलाफ आवाज उठाइए। अरे यार, आप पे तो आवाज ही नहीं है। कितने का है? लिख के बताइए। तो भाई चैलेंज नहीं तोड़ने वाले ये बंदे, मुंह नहीं खोला। देख सकते हो एक पूरी स्क्वाड बच्चों की पूरी फोर्स कर रही है। ले जाओ फोन, ले जाओ, कोई नहीं भाई मांगने वाला नहीं है, ले जाओ फोन, ले जाओ। इस फोन के विनर हो तुम लोग। आपसे मिलके बहुत देख रहे भाई, चैलेंज नहीं तोड़ने वाले ये बंदे। देख सकते हो सब ट्राई किए बट चैलेंज नहीं टूटा। कोई नहीं, नेक्स्ट टास्क के लिए मैं रेडी हूँ। इससे तो कुछ नहीं होने वाला, अगली बार मैं खुद ट्राई करूँगा। सो फ्रेंड्स, अभी तक भाई मैंने बहुत कोशिश की और इनका मुंह नहीं खुला, तो मैं इस बीच भाई उन लोग पास जाकर बैठूँगा और किसी एक दोस्त को मैं दूर भेजूँगा, और हम 3 मिल के एक कोई प्लान डिसाइड करेंगे कि क्या बोलना है। और फिर उस बंदा आएगा और हम बोलेंगे उसको इशारों में ये करने के लिए। देखते हैं कर पाता है नहीं कर पाता। वैसे मज़ा आने वाला है इस बीच। तो गाइस, मैं चाह रहा हूँ भाई, मैं ये चाह रहा हूँ कि तुम लोगों में से कोई वहाँ तक हो के आए। वो जो 2 बंदे घूम रहे उधर दिखाना, उसके नीचे से एक बार होकर आए। कोई जाएगा? कन्हैया जाएगा। और जब तक ये जाएगा भाई, तब तक मैं अपना प्लान रेडी रखूँगा। तो कभी मुझे भी मज़ा आने वाला है। गाइस, ये समझ गया क्या कि मैं बोला हूँ पार्क का राउंड लगाने के लिए? भाई देखो ये भी चुप है, वो एक राउंड लगा के आ चुका है। यार मुझे लगा था कि बहुत ज़्यादा टफ हो लगा, यहाँ तो सब नॉर्मल चल रहा है। कोई नहीं, इन दोनों को देख लो। अब क्या किया जाएगा अब मैं इससे ज़्यादा टफ करने वाला हूँ कुछ। आप कमेंट करो अगर आप रहते तो क्या करते, कैसे मुंह खुलवाते। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक मैंने दोस्त को नंबर दिया है सुभाष का, और सुभाष वहाँ बैठे हैं और हम लोग भाई सब प्लानिंग में लगे हैं, देख रहे हो। अब मेरा नेक्स्ट प्लान ये है कि वो कॉल करेगा उनके नंबर पे, और वो कैमरा मैंने उसको पकड़वा रखा है ताकि पता ना चले। अगर वो फ़ोन उठाते हैं और बोलते हैं भाई, तो उन्हें 10 पुशअप मारने पड़ेंगे।
एक बंदा जाके देखो बोल रहे नहीं बोल रहे हैं। बोल दी कहाँ पे है? जाओ पकड़ो जाओ पकड़ो। है यही पे बॉलिंग बोल दिए। ये चाय पी लीजिए। मुखल गई मुखली है भाई। भाई अब तो पनिशमेंट मिलेगी। मुखली आपकी जी। भाई ये तो टूट गया। फिर आप तो अब निकल गए भाई चैलेंज से बाहर। आपको बताया भाई वो कैमरा पकड़ा था वहाँ से। अरे तो ये वहाँ पर भी है भाई। मैं भाई पूरे प्लानिंग के साथ किया हूँ और ये सारे बच्चे मेरे साथ थे। बाबू ने पकड़ लिया है, प्लान कंप्लीट हो गया। तो इनसे पुशअप मरवाया जाए। इनसे भाई पनिशमेंट है तो पुशअप मारेंगे, 10 पुशअप मारेंगे। 100 तुम्हें लग रहा है 100 मार पाएंगे वो? भाई वो कहाँ कराया जाए? स्लाइडर के ऊपर। भाई बच्चे बोलना स्लाइडर के ऊपर। नहीं यहाँ पर हम मार ले रहे हैं यहीं पे। क्या बनवाए? मुर्गा बना दीजिए। नहीं बच्चों की डिमांड है मुर्गा बनने के लिए। क्या करेंगे सुभाष भाई? नहीं पुशअप मारना है तो हम ऐसे ही मार ले रहा हूँ। ठीक है कि आपको 10 पुशअप मारने पड़ेंगे। इस बीच देखना इन लोगों का भी मुंह खुल जाए तो भाई ये लोग भी मारेंगे। ठीक है गाइस चलिए रेडी मारे? रेडी। ओहो सुभाष भाई, आरा भाई, जोगिंदर फोन निकाल लीजिए। काउंट करना गाइस। तुम लोग आगे आ जाओ, उधर आ जाओ जरा। फाइव 6 7 8 नहीं हो पाएगा भाई। 10 11 12 13 14 हो गया। चलो कोई नहीं। सुभाष भाई ने भाई अपना रूल तोड़ा, वो कंप्लीट किया अपना पनिशमेंट। बाकी भाई बहुत ही मज़ा आया इस वीडियो में। अभी हालत खराब हो गया भाई। मैं आपको टाइमिंग दिखा रहा हूँ, कंप्लीट होने वाला था 30 मिनट। ठीक है, टास्क बहुत ही ज़्यादा टफ था। क्या करोगे? तुम लोग रहते तो कर पाते, तुम कर लेते। कितने शोर कर दो, हार गए तो। कितने हार गए लूजर। नहीं हो पाएगा। तो फ्रेंड्स बच्चे बोल रहे हैं मुर्गा बनाइए। मैं तो कह रहा हूँ मटन बना दे रहा हूँ। मटन बना दे रहा हूँ। मुर्गा कौन खा रहा है? दिन संडे है, मटन बन जाए। मगरमच्छ का पेट देखो कितना बड़ा है। इतना बड़ा है, बहुत बड़ा है। कोई नहीं गाइस, नेक्स्ट चैलेंज के लिए रेडी रहो और आप बताना कि कितना मुश्किल हो सकता है बिना बोले 30 मिनट सरवाइव करना बाहर। अगर आप कर पाते हो तो कमेंट करो। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बोलो। सब्सक्राइब इंडियन डोरू।